दोस्तों, मैं हूँ फ्लिपकार्ट से मंगाया हुआ सस्ता बेयर ग्रिल्स और आज मैं शुद्ध नेचुरल ताड़ी की खोज में जाने वाला हूँ। आप लोगों की जानकारी के लिए बता दूं कि ताड़ी पेड़ से निकाली जाने वाली शुद्ध बिना मिलावट वाली ड्रिंक है, जिसको पीने के बाद आपके शरीर को कई सारे फायदे हो सकते हैं। तो ये सफर मीलों दूर का है और इस सफर में पहले तो मुझे कई किलोमीटर लंबा सूखा पड़ा मैदान, जहरीले सांपों से भरा जंगल और बड़े बड़े पहाड़ पार करके पहुंचना है ताड़ी के अड्डे पे। तो चलो दोस्तों, सफर को शुरू करते हैं।